नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का मेरे YouTube चैनल प्राचीन रामबाण नुस्खों में। आज मैं आपके लिए लेकर आया हूं खांसी के घरेलू कुछ उपचार। सर्दी, खांसी, सिर दर्द, जुकाम जैसी कुछ बीमारियां होती हैं जो किसी को भी किसी भी समय हो सकती हैं। खांसी की समस्या होने पर आप सुकून से कोई काम नहीं कर सकते। खांसी बदलता मौसम, ठंडा गर्म खाना पीना या फिर धूल या किसी अन्य चीजों से एलर्जी के कारण हो सकती है। खांसी होने पर तकलीफ भी ज्यादा होती है। आइए हम आपको खांसी से बचाने के कुछ आसान घरेलू उपाय बताते हैं, जिसको आप अपनाएंगे तो आप जरूर इस खांसी से निजात पा सकते हैं। तो चलिए दोस्तों, जानते हैं कुछ खांसी के उपचार के बारे में। इससे पहले दोस्तों, अगर आप चाहते हैं आपके दोस्त और रिश्तेदार भी स्वस्थ रहें, तो आप इस वीडियो को जल्दी से जल्दी उनके साथ लाइक करें, शेयर करें और हमारी सदस्यता लेना ना भूलें, जिससे कि आपको रोज नए नए वीडियो आप तक आते रहें और आप उनसे उनका फायदा उठा सकें। चलिए जानते हैं कुछ घरेलू उपचार के बारे में। सौंठ को पीसकर पानी में खूब देर तक उबालें। जब एक चौथाई रह जाए तो इसका सेवन गुनगुना होने पर दिन में 3 से 4 बार करें। आपको तुरंत फायदा होगा। गुनगुने पानी से गरारे करने से गले को भी आराम मिलता है और खांसी भी कम हो जाती है। तुलसी के पत्ते, 5 काली मिर्च और 5 नग काला मुनक्का, 6 ग्राम गेहूं के आटे का चोपर और 6 ग्राम मुलहटी, 3 ग्राम बन फसा के फूल लेकर 200 ग्राम पानी में उबालें। आधा रहने पर ठंडा कर छान लें, फिर गर्म करके बतासे डालकर रात को सोते समय गरम गरम पी जाएं और चादर ओढ़कर सो जाएं तथा हवा से बचें। कैसी भी खुश्क खांसी हो ठीक हो जाएगी। काली मिर्च, हरड़ का चूर्ण, पिपली का काढ़ा बनाकर दिन में 2 बार लेने से खांसी जल्दी दूर हो जाती है। 1 चम्मच शहद में पिसी हुई काली मिर्च मिलाकर पीने से भी खांसी जल्दी दूर हो जाती है। 1 चम्मच अदरक का रस में 1/4 शहद एवं चुटकी भर हल्दी मिलाकर लेने से खांसी जल्दी ही दूर हो जाती है। मूली का रस और दूध को बराबर मिलाकर 1-1 चम्मच दिन में 6 बार लेने से भी शीघ्र लाभ मिलता है। हींग, काली मिर्च और नागर मोथा को पीसकर गुड़ के साथ मिलाकर गोलियां बना लें। प्रतिदिन भोजन के बाद 2 गोलियों का सेवन करें। खांसी और कफ में लाभ मिलेगा। शहद, किशमिश और मुनक्के को मिलाकर लेने से खांसी जल्दी ठीक हो जाती है। हींग, त्रिफला, मुलेठी और मिश्री को नींबू के रस में मिलाकर चाटने से भी खांसी में फायदा मिलता है। भुने हुए चने को काली मिर्च के साथ खाने से खांसी बहुत जल्दी गायब हो जाती है। पानी में नमक, हल्दी, लौंग और तुलसी पत्ते डालें। इस पानी को छानकर रात को सोते समय गुनगुना पिएं। इसके लगातार सेवन से 7 दिनों के अंदर खांसी पूरी तरह से समाप्त हो जाएगी। सूखी खांसी में काली मिर्च को पीसकर घी में भूनकर लेना भी बहुत उत्तम माना जाता है। दोस्तों, यदि आप मेरे बताए गए कुछ उपचार आप करेंगे तो आपकी ये खांसी आपको बहुत जल्दी ठीक हो जाएगी। दोस्तों, ये था मेरा आज का वीडियो। अच्छा लगा हो तो अपने मित्रों के साथ जरूर शेयर करें, ताकि ज्यादा से ज्यादा लोग इस वीडियो का फायदा उठा सकें। वीडियो देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।